इस चिड़िया को हम 1 हफ्ते से दाना पानी खिला रहे हैं। इतनी मोहब्बत हो गई हमसे कि देखो 1 हफ्ते में हम जानवरों पक्षियों को इंसान से मोहब्बत हो जाती है। लेकिन कितना भी इंसान को खिलाओ पिलाओ कुछ भी करो, लेकिन इंसान से इंसान मोहब्बत नहीं करता है, दगा दे देता है, गद्दारी करता है। लेकिन ये चिड़िया देखो है 1 हफ्ते के लिए आए थे, 1 हफ्ते में इतनी मोहब्बत हो गई कि अपना घर बार छोड़ के मेरे पास ही रहती है।